क्या तुम भी एआई वीडियो जनरेट करते वक्त बार बार क्रेडिट खत्म होने से परेशान हो? तो आज मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ हिंग्सफील्ड एआई का सबसे बड़ा अपडेट किंग 2.6 ऑडियो, जहाँ तुमको मिलते हैं अनलिमिटेड ऑडियो जनरेशन। जी हाँ, कोई लिमिट नहीं। और सबसे अच्छी बात, कैरेक्टर के साथ ऑडियो की आवाज और एक्सप्रेशन भी एक साथ जनरेट होंगे। मैंने खुद ट्राई किया है और रिजल्ट माइंड ब्लोइंग है। तो अब इसको यूज कैसे करना है चलिए जानते हैं। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। दोस्तों, किंग 2.6 ऑडियो बेसिकली एक ओनली वन इंजन है। तुमको सिर्फ एक प्रॉम्प्ट लिखना है और एआई पूरा काम सिनेमैटिक बना देता है, विजुअल्स भी और उसका साउंड भी। यानी वीडियो और ऑडियो अब दो अलग प्रक्रिया नहीं रहे, सब कुछ एक ही जगह अपने आप तैयार हो जाएगा। दोस्तों, किंग 2.6 की सबसे खास बात यह है इसका नया ऑडियो मोशन सिस्टम। इसका मतलब एआई तुम्हारे सीन के अंदर हर एक मोमेंट को पढ़ता है और उसके हिसाब से साउंड बनाता है। कोई दौड़ रहा है तो फुट स्टेप, हवा चल रही हो तो विंड अम्बाइंस और बारिश हो तो रेन साउंड, सब कुछ अपने आप हो जाएगा। तुमको मैन्युअली कुछ भी ऐड करना नहीं पड़ेगा। इससे वीडियो और साउंड परफेक्ट सिंक करते हैं। इस टूल की सबसे बड़ी पावर यह है कि तुमको एडिटिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कोई भी प्लगइन या ऑडियो मिक्सर या कोई सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं पड़ेगा। तुम बस प्रॉम्प्ट डालो, वीडियो और ऑडियो ऑटोमेटिकली तैयार हो जाएगा। ये टूल एक बिगिनर के लिए बिल्कुल ही इजी है। किंग 2.6 ऑडियो हर बार एक नया यूनिक साउंड डिजाइन बनाता है। सीन में जो भी ऑब्जेक्ट हैं, जो भी एक्शन हो रहा है, उसके हिसाब से एआई ओरिजिनल ऑडियो जनरेट करता है। इससे हमारी वीडियो कॉपीराइट फ्री रहती है और बिल्कुल रियलिस्टिक लगता है। तो इसमें विजुअल क्वालिटी पहले की तुलना में बहुत इंप्रूव हो गई है। कैरेक्टर ज्यादा स्मूथ मूव करते हैं, लाइटिंग नेचुरल है, शैडो रियलिस्टिक है। इससे आउटपुट सिनेमैटिक लगता है। किंग 2.6 में ऑडियो और वीडियो की टाइमलाइन बहुत प्रिसाइज हो गई है। अगर कोई डोर बंद होता है तो साउंड उसी समय आता है। अगर कोई ऑब्जेक्ट गिरता है तो उसका इम्पैक्ट साउंड परफेक्ट टाइमिंग पर आता है और इसे देखने में लगता है कि सब कुछ ओरिजिनल रिकॉर्डिंग है। तो अब मैं क्लियर कर देता हूँ कि ये टूल्स किन लोगों के लिए है। तो ये टूल्स यूट्यूबर्स, फिल्म मेकर, वीएफएक्स आर्टिस्ट, एजुकेशन और बिगनर सभी के लिए परफेक्ट है, क्योंकि इसमें हम बिना एडिटिंग स्किल के भी हाई क्वालिटी सिनेमैटिक वीडियो बना सकते हैं। तो अब बारी है डेमो क्रिएट करने की। तो सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके हिंग्सफील्ड किंग 2.6 ऑडियो वेबसाइट को ओपन कर लेना है। तो वेबसाइट पर जैसे आओगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ओके, एंड अगर ये वाला ऑप्शन नहीं दिखता है तो सिंपली वीडियो पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर किंग 2.6 मिल जाएगा। ओके, तो इस पर क्लिक कर सकते हो अगर ये वाला ऑप्शन नहीं आता है तो। ओके, अब हम लोग को यहाँ पर सबसे पहले अपना प्रॉम्प्ट पेस्ट करना पड़ेगा। अब प्रॉम्प्ट तुम कहीं से भी लिखवा सकते हो, किसी भी एआई टूल से। तो अपना प्रॉम्प्ट यहाँ पर पेस्ट कर देना है, जैसे मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। ओके, पेस्ट कर देने के बाद अब उसके नीचे हम लोग को देखने को मिल जाता है ऑडियो का ऑप्शन। तो इसको इनेबल करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इसको जब तक इनेबल नहीं करेंगे, बैकग्राउंड के साथ जो ऑडियो की मैं बात कर रहा था वो ऑडियो आएगा ही नहीं। इसको हम लोग इनेबल कर देंगे, इनेबल करेंगे तभी आएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको इनेबल करना है। इनेबल कर देने के बाद अब उसके बाद सिंपली हम लोग को मॉडल में सिंपली वही सिलेक्ट रहेगा, किंग 2.6, एंड उसके नीचे देखने को मिल जाता है ड्यूरेशन। तो इस पे क्लिक करेंगे तो 5 सेकंड और 10 सेकंड दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। मतलब तुम कितना सेकंड का वीडियो बनाना चाहते हो। तो अभी मैं 5 सेकंड का बनाना चाहता हूँ तो मैं 5 पे ही रहने दूंगा। एंड उसके बाद एक्सपर्ट रेशियो देखने को मिल जाएगा। मतलब तुम लॉन्ग वीडियो बनवाना चाहते हो या शॉर्ट वीडियो बनवाना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पर देखने को मिल जाता है 60:9 रेशियो, एंड उसके नीचे मिल जाता है 90:60 रेशियो। तो अब जिसमें भी करना होगा सिंपली सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं तो शॉर्ट वीडियो बनवाना चाहता हूं तो मैं 90:60 रेशियो सिलेक्ट कर लूंगा। ओके, एंड उसके बाद कुछ नहीं करना है, सिंपली जनरेट पर क्लिक कर देना है और थोड़ा सा वेट करना है। ओके, फाइनली वीडियो जनरेट हो चुका है। अब थोड़ा रिजल्ट देखते हैं कि मतलब कैसा बनाया है। सो मैं यहाँ से प्ले करता हूँ सबसे पहले। The night feels peaceful tonight. Sometimes the quiet tells the loudest stories. The night feels peaceful tonight. Sometimes the quiet tells the loudest stories. वाओ, फैंटास्टिक। तो यहाँ पर देख सकते हो एक छोटा सा प्रॉम्प्ट को यूज करके हमने कितना कूल सा वीडियो रेडी कर लिया है विथ ऑडियो के साथ। सच में यार ये वेबसाइट माइंड ब्लोइंग है यार। तुम गौर से देखो, एक एक चीज को डिटेलिंग में बनाया है, लग रहा है बिल्कुल रियल वीडियो कैमरे से शूट किया गया है। और सबसे खास बात, हिंग्सफील्ड किंग 2.6 ऑडियो अनलिमिटेड एआई वीडियो प्लस ऑडियो जनरेशन प्रोवाइड करता है। तो एक काम करते हैं, एक और वीडियो क्रिएट करके देखते हैं। ओके, तो अब ऊपर आ जाएंगे। सो यहाँ पे एक और वीडियो शो कर रहा है, शायद मैंने 2 बार जनरेट पर क्लिक कर दिया था। तो यहाँ पर 2 वीडियो बन के रेडी हो चुका है। तो एक बार इसको भी प्ले करके देख लेते हैं कि इसका रिजल्ट कैसा है। It's quiet tonight, just the city breathing.
यार इस वीडियो को भी देख सकते हो, डिटेलिंग के साथ साथ रियलिस्टिक भी लग रहा है। सो फटाफट एक और वीडियो क्रिएट कर लेते हैं एंड देखते हैं कि उसका रिजल्ट कैसा देखने को मिलता है। तो सबसे पहले जो प्रॉम्प्ट है ना, इसको हम लोग सिलेक्ट कर लेंगे एंड अब हम सेकेंड प्रॉम्प्ट को यहीं पर पेस्ट कर देंगे। ओके, तो पेस्ट कर देने के बाद अब दोबारा से जनरेट पर क्लिक करके और थोड़ा सा वेट करना है। सो फाइनली ये भी वीडियो हमारा जनरेट हो चुका है। सो इस बार भी मैंने 2 बार जनरेट कर दिया है ये वीडियो और नीचे भी यहाँ पर जनरेट होके आ चुका है। तो हम दोनों का रिजल्ट देखेंगे। ओके, सबसे पहले मैं इसको प्ले करता हूँ। भाई यार ये क्या है यार, इतना कूल यार, लग रहा है बिल्कुल रियलिस्टिक। यार ये फीचर बहुत ही ज्यादा कमाल का है। सो अब मैं ऊपर चलता हूँ एंड सेकेंड वीडियो का भी रिजल्ट देखते हैं। My heart finds its home in you. My heart finds its home in you. बहुत ही ज़्यादा क्लियर और एक क्लीन वीडियो और ऑडियो जनरेट कर रहा है। तो अब इस वीडियो को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे एक 3 डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पे जैसे क्लिक कर देंगे तो डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। इस पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं एंड ऊपर भी हम लोग को डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो ऊपर या नीचे कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हो। एंड इसका जो ऑफर चल रहा है ना, वो भी मैं शेयर करता हूँ। अभी सिंपली मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। ओके, तो अभी 67% का डिस्काउंट मिल रहा है। सो मैं नीचे आ जाऊंगा एंड यहाँ पर अब प्लान यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो अब इसमें से जो भी प्लान लेना चाहते हो सिंपली तुम यहाँ से ले सकते हो एंड मैं अब बोलूंगा नहीं कि तुम यही ले लो, ठीक है। अब अपने अकॉर्डिंग देख लेना है कि इसमें से तुम कौन सा बाई कर सकते हो अपने बजट के अकॉर्डिंग। तो अभी इसमें जो ऑफर चल रहा था 67% का, सोचा मैं बता दूं। तो अगर तुम भी क्लिंग 6.2 ऑडियो को ट्राई करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ओपन करो और मेरा प्रोमो कोड यूज कर लेना। इससे तुमको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा और तुम इजिली इस अपडेट का फुल एक्सपीरियंस कर पाओगे। सो थैंक्स टू हिक्सफील्ड AI फॉर स्पॉन्सर दिस वीडियो। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।